इस आदमी को पेड़ के खोखले तने में एक नन्हा बिल्ली का बच्चा नजर आया, जो हैरान करने वाली बात थी क्योंकि वह एक उल्लू के पंखों के नीचे छुपा हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे उल्लू उसे अपनी हिफाजत में ले चुका हो। आदमी ने एहतियात से करीब जाकर उल्लू को क्रीमी ट्रीट्स पेश की ताकि वह पुरसुकून हो जाए। पहले तो वह घबरा गया, लेकिन फिर सुकून से ट्रीट्स कबूल कर ली, जिससे आदमी को भूखे बिल्ली के बच्चे की मदद करने का मौका मिल गया। बिल्ली के बच्चे ने खुशी से ट्रीट्स खाई और आदमी ने आराम से बिल्ली के बच्चे को वहां से निकाल लिया। लेकिन जैसे ही वह बच्चा उठाकर जाने लगा, उसे अंदर से एक और कमजोर सी म्याऊं सुनाई दी। एक और बिल्ली का बच्चा अंधेरे में छुपा हुआ था। आदमी ने धीरे धीरे उसे भी बाहर निकाला और दोनों बच्चों को महफूज कर लिया। आखिरी काम उल्लू की मदद करना था। कुछ देर की मेहनत और भरोसा जीतने के बाद आदमी ने उल्लू को एक कैरियर में रखा और तीनों को वाइल्ड लाइफ सेंटर ले गया, जहां उनकी अच्छी देखभाल की जा सके।